ये आता काय नाही ये खाली पण घेतात ना ये रामला गाडी घेते फोटो काढून पाठवते ये लवकर ये बघ सायकलवर तो कर्नाटक के जंगल में छोड़ के आ जाओ। जो ये बिल्ली आपके लोगों ने कहा अच्छा जिएगा उधर कम से कम। बेचारा वो बुला रहा है गाना हालत खराब कर दी बंद पिंजरे में रख के। पिंजरे में बंद होता ही नहीं कभी। उसका पिंजरा जितना बड़ा है कभी एक को इतना बड़ा पिंजरा बना लो। वो बेचारा डर के मारे अरे तू ऐसा उड़ता पंछी है देखो एक रूम ऐसा बड़ा सा ये नहीं महल बना के देंगे ये महल में क्यों है महल बहुत बड़ा महल छुट्टा उड़ के जाना चाहिए ना अपने तो 3-4 बार फेंके तो उड़ा के रहो वापस आता तो कर्नाटक के जंगल में छोड़ के कैसे आएगा वापस? यहाँ इतना ही कर्नाटक क्या दूर है? बहुत है ना गए थे बहुत चौपट है ये मकाओ का इसके ना धूम इतनी बड़ी होती है अगर मैं इसका हाथ दिखाऊंगा तो ये काटेगा काटता नहीं अरे ऐसा वो नहीं करेगा तो रेड लेना चाहिए काटा लेता तो क्या खाता है? पेरी खाता है? नहीं वो पेरू और मिर्ची भी नहीं खाते यानी वो सनफ्लावर और वो अरे बेचारा गिरेगा ये उड़ भी नहीं सकता। हाँ उड़ेगा ना पंख निकाला मैंने बेचारा रो रहा हो जा ना तो लगी मुट्ठी हिला रहा मुट्ठी भूख लगी है फिर मैं दिला था इसको खाने को दो ना कुछ।